नज़र हटी दुर्घटना घटी, वैसा ही सेम देखने को मिला इस बाइक के अंदर। यह है हीरो होंडा की स्प्लेंडर बाइक। इस बाइक का केम शाफ्ट में देखें दोनों बोल्ट टूटा हुआ है। कस्टमर बाइक का कहना है कि मैंने 2 दिन पहले ही टाइमिंग चेन डलवाया था और मैकेनिक दोबारा मिस के कारण ये बोल्ट टाइट करना भूल गए। और किसी भी मैकेनिक बाइक से ऐसा हो सकता है। ये बोल्ट निकालने का बिल्कुल आसान तरीका यह है, एक धारदार पेचकस के द्वारा इस तरह से ठोक ठोक करके आप आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए बिल्कुल सिंपल तरीका से टूटा हुआ बोल्ट निकल गया। बिल्कुल सेम तरीका से आप दूसरा बोल्ट को भी इस तरह से निकाल लें। देखें ये भी बिल्कुल आसानी से निकल गया। वीडियो पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंस्टाग्राम फेसबुक पे देख रहे हैं, फॉलो लाइक शेयर ज़रूर कर दें।